नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो स्वागत आहे तुमचं अभ्यास हाच मंत्र या युट्यूब चॅनलवरती तर आज आपण सी डी पीवरचे काही तीस क्वेश्चन घेणार आहोत तर चला पाहू एक नंबर शैव शैव काल के अवधी हे शैव कालची अवधी कोणती आहे तर जन्मसे एक वर्ष तक बी जन्मसे दोन वर्ष तक सी जन्मसे तीन वर्ष तक डी दोन से तीन वर्ष तक तर शैवा शैववाला काल की अवधी हे जीरो से दो साल के तक का ऑप्शन क्रमांक बी शिशु अवस्था ही कश का है तो अवस्था ही बी जन्म से दो वर्ष तक तो प्रश्न क्रमांक दोन पहा जिन पी के अनुसार दो से सात वर्ष के बीच का एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की टिम्बटिम्ब अवस्था में है संज्ञानात्मक विकास के कौन से अवस्था है दो से सात साल से वजह ए पूर्व संक्रियात्मक औपचारिक क्रिया संक्रियात्मक सी मूर्त संक्रियात्मक डी तो स्पष्टीकरण पियाजे के, आउचार, के सिद्धांत की व्याख्या चार प्रमुख अवस्थाओं से बांटकर की जानी ज, की गई है जो एक संवेदिकात्मक अवस्था जीरो से दो वर्ष तक दोन पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष तीन मूर्त संक्रिया अवस्था सात से बारह वर्ष चार औपचारिक संक्रिया अवस्था बाराशे सोळा वर्ष तर याचं उप ऑप्शन आहे ऑप्शन क्रमांक ए संक्रियात्मक अवस्था तर प्रश्न क्रमांक तिसरा पहा विकास से विकास तिम्ब तिम्ब से टिंबटिंब ओर पडता आहे विकास काय होते की आ, ए सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ता है जटिल से कठिन की ओर बढ़ता है विशिष्ट की सामान्य से कि साधारण से आसन आसन की ओर बढ़ता है तो स्पष्टीकरण बगा विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ता है उदाहरणार्थ नवजात शिशु अपने शरीर के किसी एक अंग का संचालन करने से पूर्व अपने शरीर का संचालन करता है और किसी विशेष वस्तु की ओर इशारा करने से पूर्व अपने हाथों को सामान्य रूप से चलाता है तो ऑप्शन क्रमांक ए सामान्य से विशिष्ट प्रश्न क्रमांक चौथा जब वयस्क सहयोग के सामान्य सामंजस्य कर लेते हैं तो वे बच्चों के वर्तमान स्तर के प्रदर्शन को संभावित क्षमता के स्तर के प्रदर्शन की तरफ प्रगति क्रम को सुगम बनाते हैं इसे कहा जाता है ए समी, समीपस्थ विकास बी सहयोग देना सी सहभागी अधिगम डी सहयोगात्मक अधिगम तो इसका ऑप्शन है बी सहयोग सहयोग देना तो स्पष्टीकरण बगा सहयोग मिलने पर वयस्क में आंतरनिर्हित क्षमता का विकास होता है तथा वह प्रगति की तरफ अग्रसर होता है तो ऑप्शन क्रमांक बी प्रश्न क्रमांक पांचवा पहा नवीन नवीन जानकारी को शामिल करने के लिए वर्तमान स्कीमा यानी अवधारण में बदलाव की प्रक्रिया टिम्बटिम्ब कहलाती है अनुकूल बी आत्मसात्करण सी समायोजन डी अहंकेंद्रित तो क्या कहलाती है स्पष्टीकरण देखिए नवीन जानकारी को शामिल करने के लिए वर्तमान स्कीमा में बदलाव करने की प्रक्रिया समायोजन कहलाती है मजेज नवीन जानकारी नवीन गोष्टीला एखाद्या गोष्टीची नवीन माहिती मिळवण्यासाठी काय केले जाते की वर्तमान मी बदलाव म्हणजे जी मिळालेली माहिती आहे त्यामध्ये वर्तमान म्हणजे जी चालू आहे त्याच्यामध्ये काय केले जाते बदलाव की प्रक्रियाला बदलाव केली जाते एखाद्या गोष्टीमध्ये ते समायोजन करून घेतो आपण की मिळते जुळते ऐकणे परिस्थिती यासाठी समायोजन केले जाते अर्थात जब हमारे मानस पटल पर परि वस्तू व्यक्ती का स्थान को लेकर कोई स्कीमा बन जाती आहे तो उसमे बदलाव के लिए हमें अपने ज्ञान या अनुभव के आधार पर उस स्कीमा में समायोजन करना पडता आहे तब जन का जाकर हमारी स्कीमा में परिवर्तित होता है तर याचं उत्तर आहे ऑप्शन क्रमांक सी समायोजन सहा नंबर प्रश्न पहू मध्य बाल्यावस्था में भाषा के भाषा टिंबटिब के बजाय टिंबटिंब अधिक है बाल्यावस्था में भाषा टिंबिब के बजाय टिंबटिंब अहं केन्द्रित समाजकृत बी समाजीकृत और अहं सी जीववादी समाजीकृत डी परिपक्व अपरिपक्व उत्तर तो है बी मध्य मध्य बाल्यावस्था में भाषा समाजीकृत के बजाय केंद्रित होता है मध्य बाल्यावस्था में बगा स्पष्टीकरण पहुन पा, घू अपन मध्य बाल्यावस्था में भाषा समाजीकृत के बजाय केंद्रित अधिक होती है बालक सामाजिक नियमों से प्रेरित होकर कार्य नहीं करता है और अपनी इच्छाओं के सामने दूसरे के इच्छाओं को भी स्वीकार नहीं करता मुझे बाल्यावस्था में क्या करता मुल की समाजीकृत नसतात किंवा अह का समाजीकृत के बजाय म्हणजे समाज समाजाशी निगडीत असं वागत नाही तर काय करतात अहम केंद्रित असतात स्वतःशी निगडित असतात त्यामुळे त्याचं उत्तर काय ऑप्शन क्रमांक बी प्रश्न क्रमांक सातवा पहा बालकेंद्रित शिक्षामध्ये सामील हे तर बघा खालील ऑप्शन ए बच्चो लिए हस्तप हस्तपरक गतिविधिया बी बच्चो का एक कोने में भेटना बाल केंद्रित शिक्षा में क्या है प्रतिबंधित परिवेश में अधिगमन दी वे गतिविधियां जिनमें खेल शामिल नहीं होते तर तो बच्चों के लिए हस्तपरक गतिविधियाँ स्पष्टीकरण बगा बालक की रुचियों प्रवृत्तियों तथा क्षमताओं को ध्यान में रखकर शिक्षा प्रदान करना ही बालक बाल केंद्रित शिक्षा कहलाती है, है इसके निम्नमित निम्नलिखित प्रमुख सिद्धांत है मुझे इसके मा की रुचिया बा म्हणजे मुलांच्या आवडीनिवडी त्यांच्या प्रवृत्ती त्यांची क्षमता याचं लक्ष केंद्रित करून करूनच की काय बालकेंद्रित शिक्षा काय म्हणजे ह्यालाच काय केलं जाते बालकेंद्रित शिक्षा बोलली जाते तर बघा बालकोको क्रियाशील रक्कर शिक्षा प्रदान करणं मुलांना कार्यशील बनवणे बालकी शिक्षा उद्देशपरक होणं उद्देशपूर्वक असायला पाहिजे ती बालक योग्यता व रुचि अनुसार विषय वस्तू का चयन होणार मुलांना काय आवडते काय नाही याच्यामध्ये लक्ष केंद्रित केले पाहिजे लक्ष दिले पाहिजे रचनात्मक कार्य जैसे हस्तकला आदी के शिक्षण देणार पाठ्यक्रम के छोटे छोटे हिस्स शिक्षण देणार तर ऑप्शन क्रमांक बच्चों बच्चो लिए हस्तपर गतीविधी बालक केंद्रित होते प्रश्न क्रमांक आठवा पाहू कक्षा अध्यापक ने राघव को अपनी कक्षा में अपने की बोर्ड पर स्वयं द्वारा तैयार किया गया मधुर संगीत बजाते हुए देखा कक्षा अध्यापक ने विचार किया कि राघव में टिम्बिंब बुद्धि उच्च स्तरीय थी डिजिटल बुद्धि उच्च स्तरीय थी क्या थी स्थानिक शारीरिक अतिवीलता से संगीतमय तो की भाषा है कॉमन उत्तर तो है कि कक्षा अध्यापक में राघव को अपनी कक्षा में अपने की पर स्वयं द्वारा तैयार किया गया मधुर संगीत संगीतमय ऑप्शन क्रमांक सी प्रश्न क्रमांक नवा नवा बहु जब एक शिक्षक यह समझता है की स्वाभाविक से लडके गणित में लडकियों से अच्छे हे यह है आहे की परक, लिंग जेंडर तर याचं उत्तर डायरेक्ट बघा खालचे ऑप्शन वाचाच्या आपल्याला समजते की हे लिंगजेंडरशी संबंधित आहे आणि सी शिक्षाप्रत डी सही दृष्टिकोन वाला तर ऑप्शन क्रमांक बी जेंडर समावेशी शिक्षा मानती हे की टिंब टिंब को टिंब, टिंब के अनुरूप बदलना हे समावेशी शिक्षा काय असते तर समावेश शिक्षा बच्चे आणि व्यवस्था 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 को बच्चे के अनुरूप बनता है परिवेश को परिवार के अनुरूप बदलता है बच्चे को परिवेश के अनुरूप बदलता है तर बी बी ऑप्शन क्रमांक स्पष्टीकरण समावेशी शिक्षा का तात्पर्य है कि हमारी शिक्षा व्यवस्था बच्चों के अनुरूप होनी चाहिए बालक की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए उनके लिए उपयोगी शिक्षा देनी चाहिए प्रश्न क्रमांक अकड़ा बहुत बच्चों में ज्ञान की रचना करने और अर्थ का निर्माण करने की क्षमता होनी होती है इस परिप्रेक्ष्य में एक शिक्षक की भूमिका है ये तालमेल बैठाने वाले की बी संप्रेषण और व्याख्याता कि सी सुगम सुगमकर्ता की डी निर्देशक की तर ऑप्शन क्रमांक सी आई बगा स्पष्टी क्रमांक बच्चों में ज्ञान की रचना करने तथा अर्थ का निर्माण करने की क्षमता विकसित करने के लिए एक शिक्षक को सुगमकर्ता की भूमिका अदा करनी चाहिए जिसके बालक उनमें संपर्क हो है में रह अपनी समस्याओं को बिना संकोच के कह सके मुझे सुगमकर्ता मुझे बालक का कि शिक्षक से संपर्कामध्ये राहिलं पाहिजे आणि आपल्या समस्याचं निराकरण केलं पाहिजे ऑप्शन क्रमांक सी प्रश्न क्रमांक बारा बघू इनमेचे कोणसी विशेषता प्रतिभाशाली बच्चा की नाही हे नाही आहे हे बघायचं आहे आपल्याला प्रतिभाशाली विद्यार्थ्यांचं नाही आहे तर उच्चतर श्रेणी की मानसिक प्रक्रिया उच्च आत्मक्षमता निम्न औषधी आता विशेष प्रतिभाशाली व्यक्तींच्या मध्ये सर्व गुण हे म्हणजे वरच्या पातळीवरचेच असतात बघा उच्चस्तरीय की मानसिक प्रक्रिया उच्च आत्मक्षमता निम्न औषधीय मानसिक प्रक्रिया अंतरदृष्टीपूर्वक समस्या का समाधान करणार तर ऑप्शन क्रमांक सी नाही आहे पहा प्रश्न क्रमांक तिसरा कोहल वर्ग के सिद्धांत के पूर्व परस्परागत स्तर के अनुसरण कोई नैतिक निर्णय लेते समय एक व्यक्ती निम्नलिखित में से किस तरह प्रवृत्त होगा ए अंतर निर्हित संभावित दंड बी व्यक्तिगत आवश्यकताएं तथा इच्छाएं सी व्यक्तिगत मूल्य डी पारिवारिक अपेक्षाएं तर कोहलबर्ग कोहल के सिद्धांत बोगा अपन स्पष्टीकरण बगा कोहलबर्ग के सिद्धांत के पूर्व परस्पर गत स्तर के अनुसार इस स्तर पर बालक नैतिक विकास तीन सोपानों के अंतर्गत होता है एक आत्मकेंद्रित निर्णय बी दंड तथा आज्ञापालन अभिमुख नंतर यांत्रिकी सापेक्ष अभिमुख तर बगा इतना अंतकेंद्रित निर्णय मजे का है। इसमें बालक अपनी इच्छा अनिच्छा अथा अथवा पसंत नापसंत हटकर किसी भी नियम का परिवाहन नाही करता आंतर केंद्रित असते स्वतःला जे आवडते तेच करणार मुलं आपली इच्छा आवडनिवड याच गोष्टीचा विचार करतात दंड तथा आज्ञापालन अभिमुख इसमे बालक का नैतिक व्यवहार दंड या आज्ञापालकसे निर्धारित व संचालित होत आहे म्हणजे एखादे शिक्षा दिले तर त्याच्यावरती तर त्याचं कसं असेल की आज्ञापालन केलं दंड दिल्यानंतर म्हणजे आपल्याला एखादी गोष्ट करू नये के हे केल्यानंतर आपल्याला काय करेल शिक्षा आई शिक्षा करेल किंवा आई आपल्याला दंड देईल त्याच्यामुळे तशा प्रकारचं केलं जात नाही त्यानंतर की सापेक्षता अभिमुख इस स्तर बालक मानते हे की प्रत्येक को स्वयं को देखना है, होता हे तथा कोई भी व्यक्ती केवळ उन व्यक्तियों के प्रति उत्तरदायित्व होत आहे जे उसकी सहायता करते हे तर याचं उत्तर आपण बघितलेलं आहे ऑप्शन क्रमांक एक सॉरी

अध्यापक को विभिन्न प्रकार के अधिगम परिस्थितियों को उपलब्ध कराना चाहिए क्योंकि बालक की बुद्धि आदि के के अनुरूप विकास अवसर मिलने पर ही वह अपने सर्वोत्तम विकास के स्तर को प्राप्त करता है। ऑप्शन क्रमांक एक विविध प्रकार के अधिगम परिस्थितियों को उपलब्ध कराना प्रश्न क्रमांक पंद्रहवा निम्नलिखित में से कौन सा बालक विविध बाल कौन सा बाल विकास का एक सिद्धांत नहीं है बाल विकास, एक विकास एक का एक सिद्धांत नहीं है सभी विकास एक क्रम का पालन करते हैं बी विकास के सभी क्षेत्र महत्वपूर्ण है सी सभी विकास परिपक्व तथा अनुभव की अंतर क्रिया का परिणाम होते हैं सभी विकास तथा अधिगमिक समान गति से आगे बढ़ते हैं आंसर है डी बगा स्पष्टीकरण सभी विकास तथा अधिगम एक समान गति से आगे बढ़ते हैं यह सिद्धांत तो गलत है क्योंकि अधिगम व्यवहार में उत्तर उत्तर अनुकूलन की एक प्रक्रिया है जबकि विकास वृद्धि के फलस्वरूप शरीर के विभिन्न अंगों में आए परिवर्तनों के संगठन से है सभी विकास का है सभी विकास तथा अधिगम एक समान गति एक समान गति से आगे बढ़ते हैं तर पुढील प्रश्न बघा सोळा नंबरचा निम्नलिखित मेसे कोणसा आकलन करने का सर्वाधिक उपयुक्त तरीका आहे ए आकलन सत्र की समाप्ती प कर करणार समाप्ती प ये आकलन शिक्षण अधिकमे अंतरनिर्मित प्रक्रिया आहे आकलन एक शैक्षणिक सत्र मे दो बार शुरू में मे अंत मे आकलन शिक्षक के द्वारा नाही बल्कि किसी बाह्य के द्वारा एंजेद्वारा आहे तर याचं उत्तर बघा सी डी तरी नसेल आता वाचल्यावर न समजलं असेल आपल्याला आकलन सत्र की समाप्ती करण्याच्या इच्छुक आकलन शिक्षण अधिगम्य अंतर्निहित प्रक्रिया है तर बघा प्रश्न क्रमांक सतरावा निम्नलिखित सा सृजनात्मक से संबंधित आहे अपसारी चिंतन अभिसारी सांवेगिक चिंतन आणि अहमवादी चिंतन तर अपसारी चिंतन हे काय आहे सृजनात्मकशी संबंधित आहे याच्या आधी पण आपण बघितलेलं आहे आप व्हिडिओमध्ये अपसारी चिंतन वगैरे माहिती तर बघा पुन्हा एकदा स्पष्टीकरण आहे सृजनात्मक चिंतन, चिंतन की भी कहते म्हणजे सृजनात्मक चिंतनलाच चिंतन, चिंतन हे बोललं जातं प्रश्न क्रमांक अठरा बघा बच्चो के बारे निम्नलिखित कथनो किस कथन मे वायगोसकी की सहमत हे होते ये और वयस्को के साथ सामाजिक अंतर में माध्यम से सीखते हैं बच्चे तब सिकते है जब उन उनमें उनके लिए आकर्षक पुरस्कार निर्धारित किए जाए बच्चों के चिंतन को तब समझा जाए जा सकता है जब प्रयोगशाला में पशुओं पर प्रयोग किया जाए बच्चे जब जन्म से शैतान होते हैं और उन्हें बगा कशा प्रकार ऑप्शन है जे अपने व्यवस्थित वाटते ऑप्शन क्रमांक ए बच्चे समवयस्कों और वयस्कों के साथ सामाजिक अंतिया के माध्यम से सीखते है बगा स्पष्टीकरण पहले तो पॉज शकता पण हे एवढे क्वेश्चन म्हणजे टफ नसतात बगा प्रश्न पुणिल बगा एक नंबर सा बच्चे जितना प्राणी होते हैं और अपने चारों ओर के जगत को खोजने के लिए अपने ही तर्कों और क्षमताओं का उपयोग करते हैं बी चिंतन में वयस्कों की भांति हुई होती है और जो जो वे बड़े होते हैं उनमें चिंतन में गुणात्मक वृद्धि होती है सी रीति बर्तन के समान होते हैं और जिनमें बड़ों के द्वारा ही दिया गया ज्ञान भरा हो जाता है डी निष्क्रिय होते हैं जो प्रदत्त सूचना को जो कि तो प्रतिलिपि के रूप में प्रस्तुत की कर देते दर ऑप्शन क्रमांक बगा तो स्पष्टीकरण है बच्चे जिज्ञासु होते हैं जो अपने चारों और जो के जगत को खोजने के लिए अपने ही तर्कों और क्षमताओं का उपयोग करते हैं शुरू में ही शिशु तात्कालिक प्रतिकृति प्रति, प्रत्यक्षीकृत वातावरण के प्रति अनुक्रिया करता है तथा फिर धीरे धीरे इन व्यवहारों को आत्मसात करते हुए विकसित होता है तो बच्चे क्या करता जिज्ञासु प्राणी होते हैं मुल कश जिज्ञासु आणि चारो चारो ओर के जगह को खोजणे म्हणजे आजूबाजू आपल्या काय चाललेलं आहे याचं काय करतात निरीक्षण करत असतात की त्याच्यातनं ते काय तर्क करतात ते शिक शिक शिकत असतात किंवा काय म्हणतो आपण शिक्ष शिकत असतात वीस नंबरचा प्रश्न बघा की के बारे में निम्नलिखित मेसे सा कथन सत्य आहे ए असावधानी के कारण बच्चे त्रुटिया करते बच्चों की त्रुटिया सीखने की प्र प्रक्रिया का अंग है सी बच्चे तब त्रुटियां करते हैं जब शिक्षक सौम्य और उनके उन्हें सौम्य और उन्हें दंड न देता है डी बच्चे बच्चों की त्रुटियां शिक्षक के लिए महत्वहीन है और उन्हें चाहिए कि उन्हें काट दे और उन पर अधिक ध्यान न दे तो ऑप्शन क्रमांक बी बघा स्पष्टीकरण बच्चों की त्रुटियां उनके सीखने की प्रक्रिया का अंग है मुल का चुकान मधुन सॉरी मुलं काय करतात की चुकांमधूनच शिकतात तर हे यातून आपल्याला समजते की शिकणे का अंग आहे चुकांमधूनच मुलंही शिकली जातात प्रश्न क्रमांक बघायचं स्पष्टीकरण आहे थॉन डायकने शिकणे का प्रयास एवं त्रुटी का सिद्धांत दिया है जिनके अनुसार बच्चे त्रुटी करते और जब बार बार प्रयास करके त्रुटियों की संख्या कम या समाप्त करणे का प्रयास करते है स्थिति प्रयास एवं त्रुटी द्वारा सीखना कहलाती है एक नंबर का प्रश्न बगा अध्यापक को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि उसकी कक्षा के सभी शिक्षार्थी अपने आप को स्वीकृत और सम्मानित समझें इसके लिए शिक्षक को चाहिए कि वह कड़े नियम बनाए और जो बच्चे उनका पालन न करें उन्हें दंड देना चाहिए रॉन्ग वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों का तिरस्कार करें ताकि वे अनुभव करें कि उन्हें कठोर परिश्रम करना चाहिए रौंग। उन शिक्षार्थियों का पता जो अंग्रेजी बोल सकते हैं और संपन्न घरों से चूक है पढ़ना है भाषा की गरज नहीं डी अपने शिक्षार्थियों की सामाजिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि की जानकारी प्राप्त करें और कक्षा में विविध मतों को प्रेरणा और प्रोत्साहित करें ऑप्शन क्रमांक डी बावीस नंबरचा प्रश्न बघा सुरेश सामान्य रूप से एक शांत कमरे में अकेले पड़ता पढ़ना चाहता है जबकि मदन एक समूह में अपने मित्रों के साथ पढ़ना चाहता है यह उनके टिंबटिम्ब में विभिन्नता के कारण है मूल्यों अभिक्षमता अधिगम शैली आणि परावर्तकता स्तर तर अधिगम शैली अधिगम म्हणजे काय शिकणे शिकण्याची शैली तर अधिगम शैली रक्षण कर स्पष्टीकरण होऊ व्यक्तिक विभिन्न वैयक्तिक विभिन्नता के कारण प्रत्येक व्यक्ति के रुचि मनोवृत्ति अवधान अधिगम शैली विचार बुद्धि चिंतन स्तर आदि में अंतर पाया गया है इसलिए कोई कोई व्यक्ति शांत वातावरण में पढ़ता है तो मित्रों के साथ पढ़ता है ट्वेंटी थ्री नंबर का क्वेश्चन बहुत भारत में भाषिक विभिन्नता बहुत है इस संदर्भ में विशेषकर कक्षा एक और दो के प्राथमिक स्तर बहुभाषिक कक्षाओं के बारे में सर्वथा उपयुक्त कथन है शिक्षार्थियों को अपनी मातृभाषा या स्थानिक भाषा का प्रयोग करने पर दंड दंडित किया जाए विद्यालय में उन्हें बच्चों को प्रवेश दिया जाए जिनकी मातृभाषा वही हो जो शिक्षा के लिए अपमा अपनाई जा रही हो चुक शिक्षक को सभी भाषाओं का सम्मान करना चाहिए और सभी भाषाओं में अभिव्यक्ति के लिए बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए बगा पॉजिटिव है वाक्य ऑप्शन क्रमांक सी डी जो बच्चे कक्षा में मातृभाषा का उपयोग करते हैं अध्यापन को उनकी अपेक्षा उपेक्षा करनी चाहिए तो ऐसा उत्तर क्या है प्रश्न क्रमांक उत्तर है ऑप्शन क्रमांक सी तो प्रश्न क्रमांक बह चौबीस प्रकृति पोषण विवाद में प्रकृति से क्या अभिप्रिय है हमारे आसपास का वातावरण जैविक विशेष जैविक विशिष्ट विशिष्टताएं या वंशानुक्रम सूचनाएं से एक व्यक्ति की मूल प्रवृत्ति डी भौतिक और सामाजिक सं, संसार की जटिल शक्ति अंतर प्रकृति पोषण है कशा से है जैविक जैविकीय विशिष्टता है या वंशानुक्रम सूचनाएं सृष्टि क्रम का प्रकृति पोषक विवाद और अंग्रेजी में नेचर वस्टलाइज नेचर्स कहा जाता है इसका प्रयोग व्यक्तियों के जन्म जाति बहुगुणों बहुगुणों स्वभाव अथवा प्रकृति और उसकी परवरिश और पालन पोषण के दौरान मिले वाले पर्यावरण और माहौलों के प्रभावों प्रभाव के द्वारा विकसित व्यवहार के लिए आपसी संपूर्णता और विरोधा भाषाओं का विवेचन किया जाता है ट्वेंटी फाइव नंबर का प्रश्न जनसंचार माध्यम समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण माध्यम बनता जा सकता है नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सबसे उपयुक्त कथन है संचार माध्यम पदार्थों के विज्ञापन और विक्रिया के लिए एक अच्छा माध्यम है बी समाजीकरण केवल माता पिता और परिवार के द्वारा किया जा सकता है सी जनसंचार माध्यमों की पहुंच बढ़ी रही है और जनसंचार माध्यम अभिवतियों मूल्यों और विश्वासों का प्रभावित करता है बच्चे संचार माध्यमों के साथ प्रत्यक्ष रूप से अंतर्क्रिया नहीं कर सकते ऑप्शन क्रमांक सी स्पष्टीकरण वर्तमान परिदृश दृश्य दुर्ष, में जन जनसंचार माध्यमों की पहुंच हर व्यक्ति तक हो गई है ऐसे ही में समाज के अभिवृत्तियों मूल्यों तथा विश्वासों को भी प्रभावित कर रही है चाहे वह प्रिंट प्रिंट मीडिया इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया या सोशल मीडिया फेसबुक व्हाट्सएप आदि हो तो सब ने समाज के मूल्यों को प्रभावित किया है इससे सिद्ध होता है कि जनसंचार माध्यम सामाजिकरण का एक महत्वपूर्ण साधन बनता जा रहा है ट्वेंटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन पा बच्चे किस प्रकार से सीखते हैं नीचे दिए गए कथनों में कौन सा प्रश्न विषय विश्च में सही नहीं है बच्चे केवल कक्षा से सीखते हैं, सुख बच्चे तब विषय में सही नहीं है तर बच्चे केवल कक्षा से सीखते है कर सुख है ऑप्शन क्रमांक चूक है एक खाली ऑप्शन वाचा गरज नहीं तरी वो अपन बच्चे तब तक तब सीखते हैं जब वे संज्ञानात्मक रूप से तैयार होते बच्चे अनेकों प्रकार से सीखते हैं डी बच्चे सीखते हैं क्योंकि वे स्वाभाविक रूप से प्रेरित होते हैं तो ये ऑप्शन बराबर है तर ये बच्चे केवल कक्षा से सीखते हैं ऑप्शन क्रमांक ए प्रश्न क्रमांक सत्तावीस प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक को अपने शिक्षार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए निम्नलिखित में से किस रणनीति को अपना चाहिए प्रत्येक शिक्षार्थियों में अंक लगाने के लिए स्पर्धा को प्रोत्साहित करना प्रत्येक गतिविधि चूक एक नंबर से इतने बगा स्पर्धा प्रत्येक गतिविधि के प्रेरक के रूप में प्रोत्साहित पुरस्कार और दंड का उपयोग करना सुख सी बच्चों को उनकी रुचियों के अनुसार बिताए बगा उत्तर रुची म्हणजे आवड आवडीनुसार काय लक्ष्य निर्धारित करणे पायाने उद्योग में सहायता करण्याची आणि डी पूरी कक्षा लिए ले मानक लक्ष्य निर्धारित करना और उनकी उपलब्धि में आकलन के लिए कठोर मानदंड निर्धारित करना चुक प्रश्न उत्तर आहे सी ऑप्शन क्रमांक कर सी प्रश्न सत्तावीस ऑप्शन आहे ऑप्शन क्रमांक कर सी अठ्ठावीस नंबरचा प्रश्न से निम्नलिखित सा समाजीकरण का एक प्रमुख कारण हे है? है। समाजीकरणासाठी कुठला आहे तर परिवार कंप्यूटर सामाजिक परिवार है सामाजिक का एक सदस्य होता है और वही से ही अपने परिवार के मूल्यों परस्पराओं विचारों आदि को सीखता है ट्वेंटी नाइन सा बगा प्रश्न बच्चों को समूह कार्य देना एक प्रभावी शिक्षण रणनीति है क्योंकि ए, इसके, इससे शिक्षक का काम कम हो जाता है बी छोटे समूहों में कुछ बच्चों को दूसरे बच्चों पर हावी होने की अनुमति होती है चूक सी सीखने की प्रक्रिया में बच्चे एक दूसरे से सीखते हैं बगा ऑप्शन क्रमांक सी सीखते हैं और परस्पर सहायता भी करते हैं यदि बच्चे अपना काम जल्दी करने में समर्थ होते हैं तरफ ऑप्शन क्रमांक सी थर्टी नंबरचा शेवटचा प्रश्न बघू एक औसत बुद्धीवाला बच्चा यदी भाषा को पडणे एवं समजणे मी कठीण आहे प्रदर्शित करताय तो यह संकेत आहे की व बच्चा टिंब का लक्षण प्रदर्शित कर आहे पठण अक्षमता डिसलेक्सेस आहे आपण सांगितलेलं याच्यावरती किती तर काय ए तर अशा प्रकारचे आज आपण सी डी पीवरचे वरचे तीस क्वेश्चन पाहि पाहिले आहेत अशाच प्रकारच्या आणि शिक्षक भरतीच्या न्यूजसाठी चॅनलला लाईक शेअर्स आणि सबस्क्राईब करायला विसरू नका धन्यवाद